Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. हेलो दोस्तों, हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं कंबल के बाज़ार में आया हूँ। जो लोग दुबई के इलाके में रहते हैं, ये स्पेशल वीडियो उन लोगों के लिए है जो वो लोग इस शॉप पे आकर अपने लिए बर्ड्स खरीद सकते हैं। तो इसलिए बेसिकल बनाने का यही था कि आप लोगों को इंफॉर्मेशन देनी थी कि दुबई में शॉप है बर्ड शॉप, ये के में पाई जाती है दुबई इलाका। Da cam eu felul, adică felul știi? Da pasări के दी 900 रुपये जोड़ा था। और दा कोकटेलो दा कम यो ग्रेप 3500 दे और दा बल कॉमन वाइट हो 2200 रुपये दाना दे। और दायो कम यो चल दा बस रेट के दे 3000 रुपये के जोड़ा दे। और दा स्पिनो हाँ दाम सेम टू सेम 3000 दे। और दा कम यो फाख्ता दे करा दा डब 200 रेट के दे 1300 रुपये। और लोटिनो 3500 लोटिनो का। और दा फिशर हो 1500। और दा रिंग देख तो रेट के दे दायो 3000 रुपये वाले जोड़ा यो दाना पर 3000 रुपये। और 200 रेट के दे दायो खास करे बड़ा से अंदाजा कर रेट 6-7 हज़ार रुपये 1400 रुपये 700। और दा लोटिनो का रेट के 3000 लोटिनो 3000 का लोटिनो। और Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.